अक्सर आपने सुना होगा कि अगर गला साफ नहीं है या खराश है तो मुलेठी खाने से ये परेशानी दूर हो जाती है। मुलेठी जितनी गले के लिए फायदेमंद होती है, उतनी ही ये शरीर से दूसरी समस्याओं को भगाने में भी लाभकारी है। मुलेठी के इस्तेमाल से और क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं, देखिए इस रिपोर्ट में। मीठी मुलेठी में विटामिन बी और विटामिन ई पाया जाता है। इसमें फास्फोरस, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, पोटेशियम जैसे खनिजों का अच्छा सोर्स है। इसलिए च्यवनप्राश और टूथपेस्ट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। मुलेठी गले के साथ साथ पाचन तंत्र के लिए भी फायदेमंद है। मुलेठी सांस की परेशानी को भी दूर करती है। यह वायरल बीमारियों को भी भगाती है। मुलेठी मुंह की गंदगी को खत्म करके बैक्टीरिया से दांत और मसूड़े को होने वाले नुकसान से भी बचाती है। मुलेठी के पानी को रुई में भिगोकर उसकी बूंद आँखों में लगाने से आँखों की लालिमा मिटती है। मुलेठी को चूसने से खांसी दूर होती है। साथ ही मुलेठी आवाज के साथ साथ पेट और आँखों के लिए भी काफी फायदेमंद है। डीबी लाइव की रिपोर्ट।